दोस्तों इस वीडियो में हम वॉशिंग मशीन की ड्रायर में कपड़े सुखाते समय होने वाले वाइब्रेशन आवाज के बारे में बात करते हैं। आखिर वॉशिंग मशीन की ड्रायर में आवाज क्यों आता है, क्या क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं, इस वीडियो में हम समझेंगे। तो चलिए हम आपको अपने वॉशिंग मशीन दिखाते हैं। फॉर एग्जांपल्स आप अपने वॉशिंग मशीन को चेक कर सकते हो। तो ये है हमारे पास सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जिसका ड्रायर वाला पार्ट ये वाला होता है। अब मैं इस वीडियो में वॉशिंग मशीन ड्रायर के आवाज करने के 3 वजह बताऊंगा, जिससे हम तो कई बार अपने वॉशिंग मशीन में फ्रेंड कपड़े वगैरह जो सुखाते हैं वो कहीं कम कपड़े सुखाते हैं। तो ये जो कपड़े होते हैं ये देखिए मैं बताता हूँ, ऐसे कम कपड़े सुखाते हैं। तो ये जो कपड़े होते हैं वो एक ही साइड में आके इस साइड इस तरीके से चिपक जाता है एक ही साइड में। तो जब ये घूमता है तो अनबैलेंस होकर ये ड्रम इधर से उधर ऐसे अनबैलेंस होकर इसी ड्रम से धड़ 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 करके टकराता है। तो एक इसका साउंड यहाँ पर आता है। तो ऐसे में अगर आप अपने वॉशिंग मशीन में कपड़े सुखाते हैं तो इस तरीके का स्पिन कैप का जरूर यूज करें। ये जो स्किन कैप होता है कि वॉशिंग मशीन में कपड़े डालने के बाद ये देखिए ऐसा इस तरीके से बिल्कुल आसानी से ये जो सारे कपड़े हैं उसको बैलेंस में बना देगा। अच्छे से दबा देंगे। उसके बाद जब आप अपने वॉशिंग मशीन के ड्रायर को चलाएंगे तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से चलेगा, जिससे आपकी वॉशिंग मशीन में एक वाइब्रेशन साउंड जो आता था इधर उधर टकराने वाली वैसे आवाज नहीं आएंगे। अब मैं इसमें दूसरी फॉल्ट बताता हूं जो कि आपके वॉशिंग मशीन के ड्रायर में होते हैं। तो मैं यहाँ से कपड़े वगैरह इससे निकाल देता हूं फ्रेंड। कई बार ऐसा भी होता है कि हम यहाँ से कपड़े सुखाते हैं तो इन जो साइड में थोड़ी सी जगह होती है वहां से कई बार छोटे छोटे मोजे छोटे छोटे कपड़े वगैरह इस साइड से गिर जाता है, जिसके वजह से इस पार्ट को ऐसे खींचकर खोलेंगे तो ये निकलता है। तो हमें इसके अंदर हाथ डालकर चेक करना होता है कि कई बार इसकी जो सॉफ्ट होते हैं ये इसमें इस तरीके से कपड़े जो है आपको फंसे हुए मिलेंगे, जिसे आप अपने हाथ से ये जो ड्रम के नीचे सॉफ्ट में रबड़ में मिलेगा इस तरीके से नीचे के साइड में चेक करेंगे तो वहां से कपड़े फंसे होते हैं, जिसकी वजह से ये ड्रम भी अनबैलेंस हो जाता है। या तो फिर इसके नीचे जो रबड़ के सील होते हैं, यहाँ से तो दिख नहीं रहा, पीछे से दिखता है, हाथ से चेक कर सकते हो, रबड़ के सील जो होते हैं वो फट जाते हैं, जिसके कारण से ये बिल्कुल बैलेंस नहीं बनाता है। जब ये चलता है तो इस साइड से ऐसे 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 करके ये जो है ढगर ढगर चलता है और जो आपके वॉशिंग मशीन की ड्रायर से आवाज आते हैं। तो इस कंडीशन में आप अपने वॉशिंग मशीन को चेक करो। अगर आपके वॉशिंग मशीन में सिर्फ कम कपड़े सुखा रहे हो तो स्पिन कैप जो होते हैं ऐसे उसको यूज करो, जिससे आपके वॉशिंग मशीन की जो ड्रायर से आने वाली आवाज वो ठीक हो जाते हैं। नीचे हाथ डालकर चेक कर लो, कहीं कपड़े वगैरह फंसे हों तो उसको निकाल सकते हैं। अगर उसकी रबड़ की सील जिसे हम बफर कहते हैं वो अगर फट गया हो तो टेक्नीशियंस बुलाकर आप उसको चेंज करवा सकते हैं, जिससे आपकी वॉशिंग मशीन की ड्रायर मोटर जलने से भी बच जाएगी और ऐसे साउंड प्रॉब्लम भी ठीक हो जाते हैं। तो इस वीडियो से सिंपल एक मैंने टिप्स दिए हैं। ये जानकारी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना। हम फिर से लाएंगे कोई नई वीडियो नई जानकारी लेकर।